બે ભાઈ સાથે ભટ્ટાના આઝાદનગરમાં રહેતો હતો મુસ્લિમ મિત્રો સાથે રખડતો હોવાથી બે હજાર તેરના વર્ષમાં કોઈને કયા વિના જતો રહ્યો હતો બે હજાર વીસમાં પોલીસ સારંગપુરથી તેને લઈ આવી હતી બાદમાં ફરી ભાગી જઈ હાલ દિલ્હી નજીકની મસ્જિદમાં કુરનના પાઠ ભણાવતો હોવાનો વિડીયો પરિવારને મોકલી રહ્યો છે સંતોષ ફોન પર તેના ભાઈઓ સાથે વાતચીત દરમિયાન એક વખત એવું બોલ્યો હતો કે હું મુસ્લિમ બની ગયો એટલે મને હવે બધું જ મળશે જન્નત પણ મળશે મને જમ્મુ કાશ્મીરની બોર્ડરથી દેશ બહાર પણ મોકલવામાં આવશે સંતોષ ઉર્ફે અબ્દુલ્લાના ભાઈ દિનેશ મોહન પંડરે કહ્યું અમે ખૂબ જ ગરીબ છીએ સંતોષ જ્યારે ઘર છોડીને ગયો ત્યારે પણ હાલત ખૂબ જ ખરાબ હતી તેને મફતમાં ખાવાનું આપવામાં આવતું હતું કોઈ કામ ધંધો પણ ન કરવો પડે એટલે તેને ધર્મ પરિવર્તન કરાવવામાં મજા આવી હતી તેને ખૂબ જ સમજાવીએ છીએ કે ભાઈ કામ ધંધો કરતા ને ખોટી રીતે ફસવામાં આવ્યો છે પણ તે સમજતો જ નથી हम लोग जो एरिया में रहते हैं वो एरिया पूरा मुस्लिम से भरा हुआ है और हम लोग बहुत गरीब थे माँ बाप भी नहीं थे बचपन से खाने को नहीं मिलता था तो उसको ले जा फुसला के मस्जिद में खाना पीना खिलाते थे हमको मालूम भी नहीं था उसके बाद वो चला गया 2013 में अचानक उसका फ़ोन आया आठ साल बाद तो हम लोग बहुत खुश हो गए फिर बोलता है मैं तो बहुत खुश हुए धर्म में मुझे जन्नत में जाना है तो हमने उसको बोला तू तो घर पे आ जा हमारे साथ रहे तो बोलता है नहीं नहीं मैं नहीं आऊँगा मुझे तो जन्नत में जाना है तो मान ही नहीं रहा था जीत कर रहा था तो फिर हमें बजरंग दल वाले देवी प्रसाद दुबे जी मिले उनसे संपर्क हुआ फिर उन्होंने हमको सहारनपुर भेजा पुलिस वाले के साथ क्राइम ब्रांच के साथ उसके बाद इधर लेके आए इधर लेके आए तो चार महीना वो अच्छे से रहा हमने उसको कुछ बोला भी नहीं और चार महीने में मस्जिद में, में जाने लगा खाने लगा उन लोगों से संपर्क करने लगा तो हम लोगों ने उसको मना किया उसके बाद उसको मना किया तो वो बिना बोले चला गया कि वो बात को डेढ़ साल हो गया अभी कहाँ है कुछ संपर्क करते हैं आपसे कैसे धर्म बदला उसने अभी तो संपर्क करता है दिल्ली साइड ही हो पानीपत में है, ऐसा खुद बोलता है वो राजेश मोहन पंडर है राजेश कैसे आपका भाई गायब हुआ कैसे कुछ धर्म परिवर्तन किया कुछ कैसे बिल लेके आए हम जा रहे थे ना सर वो आजत नगर एरिया वहाँ ज़्यादातर मुसलमान लोग रहते हैं और हमारे एरिया में भी रहते हैं छोटे छोटे थे जब माँ बाप नहीं हैं फिर बाद में हम जूता पाले सब काम धंधा करते हैं कुछ भी छोटा छोटा और मेरा भाई तो वो दोस्तारों में रहता था मुसलमानों के साथ में रहते थे हम भी रहते थे ऐसा नहीं है लेकिन मेरा भाई क्या इनके जासों में फंस गया इनको बहका गया फुसला के ऐसा लालच दे के तुझे जन्नत में ले जाएंगे तो राजा जैसा जिएगा गदी मिलेगी काम नहीं करना पड़ेगा इस तरह से उसको लेके गए और हम लोगों हम लोगों को पता चला था कि ये सब ये सब इनके साथ में रह रहा है और काम धंधा भी नहीं कर रहा अभी काम पे भी नहीं चल रहा है तो इसका हमने क्या किया भाई तू अब दो में बाहर है तुझे बाहर ले उसको कहीं नौकरी पे लगा दिए तो वो वहाँ से भी उसको लेके गए अब कौन लेके गया तो पता नहीं सर लेकिन वहाँ से इसको भगा दिया गया फिर हमें ऐसा लगा कि अब वो भागा खुद अकेला होगा और कहीं भी खारा पीरा होगा लेकिन जब उसका सात साल के बाद फोन आया ना तब पता चला कि वो तो धर्म परिवर्तन करिए कर लिया उसने और वो मुसलमान बन गया है फिर उसे हमने बोला कि तू आ वापस जब उसको हम जैसे मेरे भाई ने बताया कि देवी भाई साथ में बजरंग दल वाले थे जब पता चला कि मैं छोटा भाई वहाँ दिल्ली है सहारनपुर में वहाँ लेके गए पुलिस वालों के साथ में तो उसको लेके आए फिर उसको लाने के बाद રહેના નહીં ચાતા હતા ફિર વો નાટક કરતા હતા ફિર યુ આચરણ ચાર મહિના રહ્યા ફિર વાપસ ભાગ ગયા સુરતમાં યુવાનના ધર્માતરણના મેસેજ વાયુ વગેરે પ્રસરી ગયા છે ત્યારે મામલે શું થશે તે જોવું રહ્યું અજરપુર